आज क्या करोगे आप? बर्तन धोना। नहीं पकड़। पहले बर्तन धो चलो। मम्मा लेकिन बर्तन कहाँ गए? मम्मी बाहर बर्तन तो धोगे। अभी धुलेंगे, अभी धुले नहीं है। मैं तो बंद कर दूँगा। आज क्या करेंगे हम? बर्तन। ये लो, और ये क्या इसको है? इसमें रखो। इसमें रखो, इसमें। अब इसको बंद कर दो, बॉक्स को। अब क्या करना है? और इसको क्या करना है? रुको। यार बर्तन दबा।